thank you everybody. So hello and welcome to the first ever episode of the Shoop Mittal Show. I know you all guys must be thinking ki Shoop ek show, wo bhi tere naam se, just too optimistic, right? To dekho ji, aisa hai ki ever since I've started creating these videos and uploading on YouTube for you guys to see, I always wanted to create a platform through which I could share my thoughts, my ideas to you guys. A place where I can bring the people I love, the people I admire, awesome, just really personalities who have great inspirational and motivational stories to tell you guys. So in modern times, people call this a podcast. But dekha jaye to hai to ye ek talk show. That's why the name comes in, the Shoop Mittal Show. But I personally feel that talk shows are just too professional and glamorous. You have to dress up and shit, yaar. और एक बात जो मैंने सीखी है 6 महीना लॉकडाउन में घर पे रह के कि शॉर्ट्स आर वे मोर कंफर्टेबल देन सूट्स, और वो तो आपने मेरी लास्ट वीडियो देख के समझ ही लिया होगा. सो आई थिंक दिस विल बी मोर कंफर्टेबल. सो लेट्स जस्ट स्टार्ट द शो. सो टुनाइट वी हैव अ वेरी स्पेशल गेस्ट फॉर यू गाइस. शी इज नॉट ओनली द मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन इन माई लाइफ, बट शी इज द कूलेस्ट मॉम आई नो. Alongside from running a successful business, she is also a perfect homemaker. Please welcome Mrs. Sheetal Mittal. Thank you. बहुत अच्छा लगा मुझे ये सुन के. ऐसे रोज भी बोलोगे तो अच्छा लगेगा मुझे. पर रोज रोज में वो मजे का है मम्मा. तेरी. माँ, how do you feel about all this? What do you mean by all this? The show we are recording, my YouTube videos, or me being transparent about my life through my videos to the public. सच बोलूँ तो initially I was not very comfortable. I used to feel a bit odd कि क्या पता कैसी लगेगी लोगों को वीडियो, क्या material जो है वो इतना appropriate है. But now that you are putting so many videos and I too find them very good, you are getting so much of appreciation and I know the dedication and the hard work you have put behind that. I'm sure you're going to get success in this and now your life and my life is transparent in it, that is also okay with me. So overall I'm very happy for you. Thank you, ma. And are you fine that at some point down the line I'll be a full-time YouTuber and this will be my life, my career? I guess, I hope so, yaar. If it is so, kabhi aisa hua to Shubh, I'll tell you and I warn you, you should be only a successful YouTuber. Aisa waisa nahi chalega. Ekdam successful chahiye. Oh yes, that's the plan. Yes. And teko kab laga tha ki main is direction mein ja raha hu towards फिल्मिंग और मीडिया? इट इज़ नॉट कि तुम अभी ऐसा कुछ करने लगे हो 2 साल से या कुछ. आई एज आई नो यू, तुम बचपन से ही ऐसे थे ड्यूरिंग योर स्कूल टाइम्स एंड ऑल, हमेशा कुछ वीडियोज बनाना, मिमिक भी करते थे स्कूल में, कॉन्सर्ट्स में पार्ट लेते थे. एंड इन 10th देयर वाज अ नाइस दिस थिंग, स्कूल की एक डॉक्यूमेंट्री बनी थी जिसमें तुमने मेन लीड किया था. हमारी स्कूल की 50th एनिवर्सरी थी, सो दे वर मेकिंग अ डॉक्यूमेंट्री जिसमें वो पूरी स्कूल कैसे फॉर्म हुई वो दिखाने वाले थे. सो आई वॉज लाइक अ असिस्टेंट डायरेक्टर एंड ऑल्सो एन एक्टर इन इट. एंड द टीचर्स वर रियली हैप्पी विथ योर वर्क, मीन्स यू वर डूइंग अ गुड जॉब. तो दैट टाइम आई फेल्ट कि हाँ, ये लड़का कहीं ना कहीं इस फील्ड में ही आगे जाने वाला है. एंड दैट वॉज माई फर्स्ट एक्सपोजर टू the whole behind the scenes of filming. और उसके बाद भी in junior college तुम musically में इतने active थे, तुम live stream जाते थे, तुम बहुत मेहनत करते थे ये सब चीज में. For those of you who don't know, I was pretty active on musically, जो बाद में TikTok हो गया था, short videos बनाता था मैं, and mom used to be a part of it, a very active part of it. मेरी mom ने एक बनाई थी और सबको इतनी पसंद आई थी, वो बाप रे, याद है? देखो वो driving वाली भी एक थी, and एक मेरे को याद है मेरी room की. तो उसमें कौन सा शाहरुख खान का गाना था ना, मैं फुल शाइनिंग मार रहा हूँ, स्टेप वगैरह मार रहा हूँ, और मेरी मॉम पीछे मस्त न्यूज़पेपर पढ़ रही है, और मैं जब शाइनिंग मारता हूँ शी रोल्स अप द न्यूज़पेपर एंड बैम बैम. बट दोज़ डेज़,
Saturdays. Ma, remember the time you found a condom in my bag? Shubha, are you mad? No. Come on, Ma. Must clickbait banega. Views milega. Acha, nahi. For the sake of the video, let's just replace the word with balloon. So every time we have to say the word, we'll just replace it with balloon. Fine? Okay. This is, I think, when you were in 11th. ट्यूशन जाते थे ये, मैं कुछ कीज़ वगैरह मुझे मिल नहीं रही थी, तो मैंने इसका ट्यूशन बैग तुम्हारा देखा और उसमें मुझे ऐसी दो चीज़ एक साथ मिल गई. वन वॉज द ज्वेलरी बॉक्स एंड वन वॉज द बलून. एंड मेरे पैरों तले से ज़मीन खिसक गई. मुझे इतनी ज़्यादा टेंशन. आप बताओ, अगर आपका बेटा इस एज में बैग में ये दो चीज़ लेके अगर घूम रहा है, तो सोचो आप पे क्या बीतेगी. इन माई डिफेंस, मॉम वो ज्वेलरी आपके लिए थी, ठीक है. बाद में सबको समझ गया था करके, इट वॉज फॉर योर बर्थडे, सरप्राइज था एक. अरे पर टेंशन तो मुझे हो गई थी ना. कौन ऐसी चीज़ें ले लेके घूमता है. ओके, लेट मी टेल यू माई साइड ऑफ द स्टोरी. तो मैं ऑफिस में था डैड के साथ एंड मुझे मॉम का कॉल आता है करके, तू किधर है? अच्छा ठीक है, आ जाना घर पे, बात करने की थी तेरे से. एंड ऐसा जब भी मॉम से कॉल आता है, समझ जाओ करके कुछ तो भी पकड़ा गया है, आपकी लगने वाली है, बेटा तू घर पे मिल ऐसा. तो आई टोल्ड माय डैड वगैरह, ही सेड नहीं, तू घर पे जा देख ले क्या हो गया है. तो मैं आता हूँ घर पे एंड मॉम इज सिटिंग देयर विथ माय बैग एंड ऑब्वियसली आई न्यू व्हाट आई हैड इन माय बैग. तो मैं खुद भी डर गया और मेरे को समझ गया करके मॉम ने भी पकड़ लिया है. बट आप जो सोच रहे हो, बलून इस चीज़ के लिए नहीं था. सो इट इज़ 4 years बैक आई गेस. तो तभी एक चैलेंज चल रहा था यूट्यूब पे, विच वॉज द कॉम चैलेंज, जिसमें यू फिल अप द बलून विथ लॉट्स ऑफ वाटर एंड यू स्प्लैश इट ओवर समवन्स हेड एंड द बलून्स गेट स्टक ओवर द हेड और पूरे पानी भर जाता है. एंड इट वॉज फनी. आई मीन इट वॉज, कौन खेलता है ऐसे गेम? इट वॉज ट्रेंडिंग, पता नहीं क्या करता है. सो दैट्स व्हाई आई वॉज कैरिंग द बलून. तो फिर मैंने मॉम को सब समझाया एंड वो वीडियो दिखाई, तब जाके मॉम थोड़ा समझी, थोड़ा काम डाउन हुई. और फिर मेरे को सरप्राइज तोड़ना पड़ा एंड बताना पड़ा कि द पेंडेंट इज़ फॉर यू एंड नॉट फॉर सम गर्ल. माँ यार, मैं तेको कभी रिप्लेस कर सकता हूँ क्या किसी से? क्या सोच रही है तू? ठीक है, मेरी आज तक कोई गर्लफ्रेंड लगता है तेको? मैं इतना सीधा सा बच्चा हूँ, इतना तो नहीं है. शुभ, नहीं तुमने वीडियोज बनाई, कैन आई आस्क यू कि तुम्हारी इसमें से फेवरेट वीडियो कौन सी है एंड सबसे ज़्यादा मेहनत तुमने किस वीडियो के लिए की है? इफ़ यू टॉक अबाउट द मोस्ट फेवरेट वन, जिसमें मेरे को मज़ा आई है काफ़ी शूट करने में, इट हैज़ टू बी द क्रूज वन. बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स अ क्रूज, क्रूज पे किसी को मज़ा कैसे नहीं आ सकती है. उस पर मेरे को, मतलब मेरे को पता था ना मैं क्रूज़ पे जा रहा हूँ, तो मैंने इतनी सारी चीज़ें प्लान करके रखी थी. मैं रूम टूर ऐसे दूंगा, ये करूँगा, फिर क्रूज़ की सारी एक्टिविटीज़ वगैरह बताऊँगा. एंड वो एक्चुअली एक्सपीरियंस करने में भी इतना मज़ा आ रहा था, तो मेरे को शूट में मज़ा आ रहा था एंड इट वॉज वेरी नेचुरल वॉट एवर आई वॉज शोइंग. सो दैट हैज़ टू बी द फेवरेट वन. एंड टॉकिंग अबाउट द मोस्ट डिफिकल्ट वन, जिसमें मेरे को बहुत मेहनत लगी है शूट करने में, has to be the Pennywise It prank, because it had a lot of moving parts in it, like from thinking what to wear, what how my hair is gonna be, permissions lena, makeup ke bare mein sochna, and pata nahi wo time pe kyun itne log nahi the support karne mein. To I bas mera bhai tha Anuj, thanks to you, thanks for the makeup, thanks for being there, thanks for shooting. So that was the most difficult one to shoot. Ek to puri tarike se public mein tha. If I think about shooting that kind of video in today's scenario, I'll probably not do it, cause pata nahi thoda antisocial ho gaya hu main. Antisocial pata nahi. Shu, tumhe yaad hai tum kitna nautanki the bachpan mein? नौटंकी तो मैं अब भी करता हूँ माँ. पर वो वाली परेशानी अलग ही थी. तुम आई थिंक 4th-5th में होंगे एंड हम लोग रेस्टोरेंट में गए थे खाना खाने के लिए और मेन्यू कार्ड में देखा तो सब नॉनवेज भी दिख रहा था, तो तुमने वो पेज खोल लिया और जो यू फ्रीक्ड आउट आफ्टर सीइंग दैट मेन्यू कार्ड, ओ माय गॉड, मम्मी ये कहाँ आ गए हम, देख इधर क्या क्या है, हम कैसे खाएंगे.
एंड द वे यू स्टार्टेड बिहेविंग, ओ माय गॉड, आई सेड नहीं शुभ, हम वो नहीं खाएंगे, नहीं, पर यहां पे ये मिलता है। आई रिमेंबर दिस वन, क्रेजी क्रेजी स्टोरी। तो हम ग्रीन पार्क गए थे, आई रिमेंबर, एंड आई वाज 10 11 इयर्स ओल्ड, और मैं कुछ नहीं खाता था, नॉन वेज, एग वगैरह कुछ भी नहीं। तो जब मैंने मेन्यू कार्ड लिया तो आई रेड द होटल हैज चिकन फ्राई, सी फूड आई गेस, और मैं जो चिड़ा, बाप रे, जैसे ये मेरे मॉम डैड मेरे को कहाँ लेके आ गए, ये तुम मेरे साथ क्या कर रहे हो, ये सब खिलाना है क्या मेरे को, ये कैसे खाएंगे अपन वो ही होटल में जहाँ चिकन बनता है। बाप रे, ये इतना ही नहीं, बाद में भी कहीं भी होटल जाते थे ना तो इसको ऐसा रहता था पहले मैं मेन्यू कार्ड देखूँ, यानी इतना परेशान करता था। और अब इससे पूछो, अब पूछो इसको ये क्या खाता है। Everything. And इससे मेरे को याद आया, द अदर डे आई वॉज कन्विंसिंग माई मॉम टू ईट नॉन वेज, और उसमें मेरा बेस क्या था आर्ग्यूमेंट का करके, जो अपन प्लांट्स खाते हैं, वेज सब्जियाँ, वो भी तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, हाँ माँ, उनकी भी तो जान होती है, वो भी उनकी लाइफ होती है, आप उनको खा सकते हो। वो वेज होते हैं, वेज होते हैं, वो नाम दुनिया ने रख दिया उनको, वेज दुनिया ने रख दिया मींस व्हाट। हाँ, तो दुनिया ने जैसे जैसे तूने मेरा नाम शुरू रख दिया वैसे दुनिया ने उसका नाम वेज रख दिया है, पर लाइफ तो उनकी भी है ना माँ, जीते वो भी है जैसे जानवर जीते, तो अगर आप एक को हरे आप दूसरे को भी खा सकते हो। नहीं, मेरे रसोईड़े में मुर्गा न पकेगा। जस्ट हैड अ क्विक क्वेश्चन फॉर यू, सो व्हाट इज द स्वीटेस्ट थिंग आई हैव एवर डन फॉर यू? Sweetest thing, undoubtedly, it was the restaurant that you both created for me. तुमने और रुचि ने जो मेरे लिए एक restaurant feeling इस lockdown में create किया था, when we couldn't go out, like setting the menu, cooking the food, creating the ambience, and serving it with so much of love. That was definitely the sweetest moment for me. And I even dressed up as a waiter. और मैंने तभी बाल सारे कटा लिए थे, तो मैंने हैट पहनी हुई थी, कैप पहनी हुई थी, जिससे मेरे को याद आ रहा है, एप्रन पहना हुआ था पूरा, करेक्ट, जिससे मेरे को याद आ रहा है, मॉम आई कन्विंस यू वेरी इजीली, ये कैमरा पे मैं अग्री करवा रहा हूँ तुझसे कि वो भले ही मेरे बाल कटवाना हो या मेरे रूम का मेकओवर करना हो, तू बहुत जल्दी मान जाती है, मैं बहुत अच्छे से मना लेता हूँ। कुछ तो है, रुचि भी बोलती रहती है कि मम्मी ये तेरे को बहुत जल्दी कन्विंस कर लेता है। तू उसकी बातें सुना मत कर, तू तो सब मान लेती है। सो दैट्स इट फॉर द फर्स्ट एवर एपिसोड ऑफ द शुभ मित्तल शो गाइस, दिस वाज लाइक अ किक स्टार्ट फॉर माय पॉडकास्ट। मॉम, हाउ वाज योर एक्सपीरियंस? इट वाज फन, बहुत अच्छा लगा यहाँ बैठ के तुमसे बातें करके, cool, no tension. Actually, talking out heart to you. Even without the cameras, I think we should just sit for an hour at least more once a week, more yeah. frequently. So thank you so much guys for watching. Bye. Thank you guys for watching this video. Do subscribe to the channel and press the bell icon. Please drop a like, please comment your views and share the video on your WhatsApp groups and your stories. See you in the next one. I have a good... मैं तो words भी बहुत खाता हूँ थोड़ा ऐसे। Please comment down your likes, please. मेरी तो जो हवा टाइप, मेरी तो जो हालत हो गई देख के, मैं तो सोचू। So let's get down. मुझे पता कर नहीं, मैं इंग्लिश में बात करूँ।